दर्शक बंधु आज हूँ 28/7/2023 शुक्रवार। आज संध्या किसी खबर आसी चलतु से खबर पर नजर पकईवा। तो दर्शक बंधु बर्तमान जहाँ सूचना मिली 30 तारिख राज्य में पुणी भल वर्षा हम। सूचना अनुसार दक्षिण ओडिशा संलग्न उत्तर आंध्र प्रदेश और पाखापाखि अंचल रही स्पष्ट चिन्हित लघुचाप बड़े आज दुर्बल हो लघुचाप रूपे होती। एवं दक्षिण ओडिशा और संलग्न उत्तर उपकूल आंध्र प्रदेश अंचल उपर रही। एसह मौसुमी जनित निम्न चापरेखा गुरुवार दिन राजस्थान बीकानेर बाहरी कोटा रायसेन दुर्ग और पश्चिम दक्षिण और ओडिशा एवं उत्तर आंध्र प्रदेश उपकूल लघुचाप क्षेत्र में केन्द्र पूर्व दक्षिण पूर्व दिगरे पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर जाए लंबी। यह समुद्र पतन ठारू वायुमंडल 1.5 किलोमीटर उच्चता जाए लंबी। यार प्रभाव राज्य में वर्षा जारी रही। गुरुवार दिन राज्य में मालकानगिरी कोरापुट और नवरंगपुर नुआपड़ा कलाहांडी और बलांगीर आदि अंचल प्रबल वर्षा हो जाएगी। आज मध्य राज्य में नुआपड़ा बरगढ़ बलांगीर सम्बलपुर केन्दुझर और मयूरभंज जिले में प्रबल वर्षा संभावना रही आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर कहुई। पाणीपाग केन्द्रीय सूचना मुताबक 23 तारिख राज्य में वर्षार विस्तृत बढ़ा मौसुमी जनित निम्न चापरेखा दक्षिण भागरू धीरे धीरे तार साधारण अवस्था फेरुथिबार राज्य में 30 तारिख वर्षा बढ़िबार संभावना रहुछि। चलित मौसुमी ऋतु में 1 जून से 27 जुलाई मध्य राज्य में 440.9 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड हो जहाँकि स्वाभाविक वर्षा 501.6 मिलीमीटर तुलन में 12% कम। यही समय अवधि मध्य मालकानगिरी जिले में सर्वाधिक 790 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती, जहाँ स्वाभाविक वर्षा तुलन में 47% अधिक। सेहीपरि पुरी में नियंटिया स्थिति सृष्टि होती। पुरी राज्य में सर्वनिम्न 276.1 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती, जहाँकि स्वाभाविक वर्षा तुलन में 31 पॉइंट कम। सेहीभଳି गत 24 घंटा राज्य में विस्तृत वर्षा 15.1 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड हो जाएगी, जहाँकि स्वाभाविक वर्षा 12.6 मिलीमीटर तुलन में 20% अधिक। जुलाई शेष 2 दिन राज्य में प्रबल वर्षार संभावना रही जुलाई मास स्वाभाविक वर्षा सरी बोली आशा कर। आज राजधानी भुवनेश्वर में पाग मेघुआ वर्षा होपे। सर्वाधिक तापमात्रा 31 डिग्री और रातिर सर्वनिम्न तापमात्रा 24 डिग्री मध्य रहीपे। ब्यूरो रिपोर्ट बीएम क्रिएशन। तो दर्शक बंधु जो मैंने चैनल को ना कर प्लीज लाइक करूँ, शेयर करूँ, सब्सक्राइब करूँ, जहाँफल कि आप लेटेस्ट अपडेट न्यूज सर्वप्रथम पाइपर। रोची नमस्कार।